कोल्ड ड्रिफ्ट एक ऐसा कफ सिरप जिसको पीने से मध्य प्रदेश और राजस्थान में लगभग 21 बच्चों की जान गई। ये कफ सिरप है या जहर? पहले आप इस किलर कफ सिरप की फोटो देख लें। अगर आपके पास है तो इसे तुरंत फेंक दें या फिर इसको डिस्ट्रॉय कर दें, क्योंकि इसके अंदर एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। इसमें पाया जाने वाला एक केमिकल डाईएथिलीन ग्लाइकोल तय सीमा से ज्यादा है। इस कफ सिरप में डाईएथिलीन ग्लाइकोल की तय सीमा है 0.1%, पर यह लैब टेस्टिंग में 46.28% पाया गया है, जो तय सीमा से 462 गुना ज्यादा है, जिसका नतीजा किडनी में इन्फेक्शन हुआ है, किडनी फेलियर हुआ है और बच्चों की जान गई है। थैंक यू सो मच।